हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, राधे राधे। कैसे हैं आप सब लोग? अच्छे हैं, स्वस्थ हैं। और हमारे यूट्यूब के चैनल अंजलि कैलाश कश्यप की छोटी सी फैमिली ब्लॉग में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंड्स। और उम्मीद करते हैं आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो फ्रेंड्स, ये देखिए, ये लेटे हुए हैं। बच्चों को छोड़ने गए हुए थे और छोड़कर आ गए हैं, तो फिर से लेटे हुए हैं। और फ्रेंड्स, पता है, यहाँ ना बरसात भी हो रही है। रात में ही पानी गिर रहा था और अभी भी पानी गिर रहा था, लेकिन अब बंद है। पूरा पचर पचर हो रहा है सब जगह पर। और ये देखिए, अभी आपको दिखाते हैं। सारे बिस्तर इस्तर तहा के रख दिए हमने और अभी तो खैर ऐसे लेटे हुए हैं। तो देखिए, भी दिखाते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स। हेलो, क्या है सोने तो? गुड मॉर्निंग। तो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, राधे राधे। लेटे लेटे गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, राधे राधे। हम थोड़ा भी सो रहे हैं, थक गए। ठंडी में स्कूल बच्चे छोड़ने गए थे तो हम थोड़ा सा लगा थोड़ा सा सो ले। ये सब थोड़ा सा लेटे, अभी हम नहाएंगे, उसके बाद पूजा करेंगे, फिर चाय पियेंगे, फिर दुकान जाएंगे। ये तो पगली है, सारा दिन वीडियो बनावा करा था। हम वो वीडियो बनाए, हम ना बनाई का हम। तो फ्रेंड्स, देखा आपने? हे भगवान, लेटे हुए हैं आराम से। अब हम भी जा रहे हैं अपना काम हम करे, जाके क्या करें, कुछ समझ में नहीं आता। रोज रोज क्या बनाए क्या ना बनाए, कुछ नहीं समझ में आता है। चलिए फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं आप लोगों से। फ्रेंड्स, सो गए हैं। मेरा काम तो सब हो गया, अभी सो रहे हैं। दिखाते हैं। टाइम हो गया अनन्या का, रुद्र का टाइम हो गया। खाना बात खाना तो तुमने नहीं दिया। भूख लग गई थी, खाना दे देते, खाना खा लेते, हम चले जाते, सो गए थे। सपने में क्या खाना दिख रहा है क्या? भूख लग रही है? अभी देते हैं खाना। अभी थोड़ी देंगे, पहले फ्रेश हो जाइए तब देंगे। देखा फ्रेंड्स, सो रहे थे, सोते में खाना मांग रहे हैं। उनको इतनी भूख लग रही है, भूख है जनमन के। चलिए फ्रेंड्स, ये मिलते हैं आप लोगों से। तो फ्रेंड्स देखिए, अभी बच्चे आ गए थे, हमने खाना दे दिया, उन लोगों ने खा लिया। और वो लोग अभी बाहर गए हुए हैं अपने पापा के साथ कुछ कॉपियाँ लेने के लिए स्कूल की। तो अभी जब आएंगे तब फिर पता नहीं अभी कितनी देर में वो लोग आएंगे, कितनी देर में नहीं। तो फ्रेंड चलिए, थोड़ी देर हम भी रेस्ट कर लें, फिर मिलेंगे आप लोगों से। फ्रेंड्स देखिए, हम फिर आ गए आपसे मिलने के लिए। तो फ्रेंड्स, अभी तो ये आए नहीं है, बहुत टाइम है। अभी तो पता नहीं कितने बजे आएंगे, रात को 11:30 बज रहे हैं फ्रेंड्स। तो पता नहीं कितनी देर में आएंगे। और अब हम इंतज़ार तो कर रहे हैं, आएंगे तो खाना खा के सो जाएंगे। फिर क्या बताएं, अभी खाएंगे तो खाएंगे, नहीं तो नहीं खाएंगे, क्योंकि ओवर हो जाता है, हमें भूख नहीं लगती है। टाइम ओवर हो जाता है फ्रेंड्स। तो चलिए फ्रेंड्स, हमारा आज का ब्लॉग यहीं पे समाप्त होता है। कल फिर मिलेंगे आप लोगों से एक और नए ब्लॉग के साथ। जब तक के लिए बाय बाय, गुड नाइट, शुभ रात्रि, राधे राधे फ्रेंड्स। बाय बाय फ्रेंड्स।